हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं? आपके मोबाइल में आवाज़ कम आ रही है, कॉल की आवाज़ हो या मीडिया की आवाज़ हो, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में पूरी दिक्कत दूर होने वाली है। दोस्तों, वीडियो बहुत ही शानदार और बहुत ही गजब का वीडियो मैं ट्रिक लेके आया हूँ। दोस्तों, मैं 3 ट्रिक बताऊंगा जिससे आपके मोबाइल का आवाज़ इम्प्रूव हो जाएगा। कॉल का आवाज़ हो या मीडिया का आवाज़ हो, दोनों सेटिंग दोस्तों आज बहुत ही ज़बरदस्त सेटिंग मैं 3 लेकर आया हूँ। तो आज की इस वीडियो में पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप मैं देने वाला हूं, तो बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम आएंगे अपने सेटिंग में। सेटिंग को दोस्तों ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलता है, आप देख पा रहे होंगे। तो आपके हर मोबाइल में दोस्तों आपको साउंड की सेटिंग देखने को मिल जाती है। तो साउंड वाले सेटिंग पर आप क्लिक करेंगे। साउंड वाले सेटिंग पे जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन होके आ जाता है, आप देख पा रहे होंगे। तो आपको यहाँ दोस्तों देखने को मिलेगा मीडिया, वॉल्यूम, अलार्म, कॉल। तो दोस्तों यहाँ अपना पहला स्टेप ये रहेगा, इस वॉल्यूम को अगर कम है, जैसे कम है तो इसको पूरा कर लेंगे। जो भी वॉल्यूम कम है इसको पूरा कर लेंगे घुसका करके। इसको स्क्रॉल करेंगे तो ये आवाज़ बढ़ते जाएगा। तो दोस्तों ये पहला ट्रिक रहा, यहाँ से पहला सेटिंग कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आएंगे फिर दूसरा स्टेप पर। दूसरा स्टेप दोस्तों ये रहेगा, आपको फिर सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद दोस्तों यहाँ सर्च बार में सर्च करेंगे डू। जैसे आप डू नॉट डिस्टर्ब सर्च करेंगे तो ये आ जाएगा और इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने एक नया इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो देखिए सबसे ऊपर डू नॉट डिस्टर्ब लिख रहा है, आपके मोबाइल में नीचे भी दिखा सकता है। तो ये दोस्तों अगर ऑन है तो इसको ऑफ कर लेंगे। इस दोस्तों ये ऑन रहेगा तब भी आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आएगा और मोबाइल में बहुत सी डिस्टर्बिंग रहता है इसको ऑन रहने से। तो डू नॉट डिस्टर्ब को ऑफ कर लेंगे। ऑफ करने के बाद दोस्तों ये आपका दूसरा ट्रिक हो जाएगा। अगर ये दोनों ट्रिक लगाने से दोस्तों अगर आपके मोबाइल में आवाज़ इम्प्रूव नहीं हो रहा है तो ये दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त मैं तीसरा ट्रिक बताने वाला हूँ। ये दोस्तों एकदम से सही हो जाएगा इससे। तो दोस्तों आपको जाना है प्ले स्टोर में और वॉल्यूम बूस्टर आपको डाउनलोड कर लेना है। इजीली ये डाउनलोड हो जाता है। प्ले स्टोर में जाके वॉल्यूम बूस्टर डाउनलोड कर लेना है। चलिए मैं डाउनलोड करके रखा हूँ, इसका सेटिंग करके दिखा रहा हूँ। वॉल्यूम बूस्टर आपको डाउनलोड करना प्ले स्टोर से और देखिए इसको ओपन करेंगे। इसको जैसे ओपन करेंगे दोस्तों तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। जब इसको ओपन करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो देखिए ऊपर वॉल्यूम और नीचे बूस्टर आपको देखने को मिल रहा है। तो वॉल्यूम 0% दिखा रहा है और बूस्टर 14%। तो दोस्तों इस वॉल्यूम वाले को इम्प्रूव कर देंगे, थोड़ा सा कुछ परसेंट करेंगे। डायरेक्टली आपको पूरा नहीं करना है। आपको जैसे ये नहीं कि एक ही बार 100% करना, दोस्तों इससे प्रॉब्लम आती है। तो इसको डायरेक्टली नहीं, इसको धीरे धीरे अपने स्पीकर पे सेट होने देना है। जैसे पहले आपको 40% बढ़ा देना है, ये नीचे वाले को भी बढ़ाएंगे। जैसे 30%, 40%, जैसे आप बढ़ाते जाएंगे तो ये आपका वॉल्यूम इम्प्रूव करता जाएगा। और दोस्तों इसको डायरेक्टली 100% नहीं करना है, इसको 30% करेंगे। तो 1-2 दिन चलाने के बाद फिर 10% बढ़ा सकते हैं अगर कम लग रहा है तो। इसको डायरेक्टली 100% नहीं करेंगे, नहीं तो ये नुकसान करेगा स्पीकर को। तो इसको जैसे कैपेसिटी देते जाएंगे 30%, 40%, तो ये धीरे धीरे एब्जॉर्ब करता जाएगा। तो आपके वॉल्यूम को इम्प्रूव कर देगा। इसमें कोई बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है दोस्तों ये। तो इसको परसेंटेज में करेंगे, डायरेक्टली 100% नहीं करेंगे। इसको 30% करेंगे। उसके बाद 2-4 दिन चलाने के बाद इसको फिर 10% बढ़ा सकते हैं अगर आवाज़ आपको धीमा लग रहा है तो। इसको डायरेक्टली 100% नहीं करना है, इतना आपको ध्यान रखना है। इसको धीरे धीरे बढ़ाना है, 30%, 10%, 40%, 50%, धीरे धीरे इसको बढ़ाते जाना है। कैपेसिटी बढ़ता जाएगा, ये अब्जॉर्ब करता जाएगा आपका स्पीकर। तो दोस्तों वीडियो ये आपको आशा करता हूँ अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम ऐसी टेक्निकल वीडियो अपने चैनल पर लेकर आते रहते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।